क्या आप जानते हैं चाइना में गन्ने की खेती कुछ इस तरह की जाती है। यहाँ उगाए जाने वाले गन्नों की हाइट इंसानों की हाइट से 3 गुना ज्यादा होती है। वहीं चाइना में ऐसे तरबूज भी उगाए जाते हैं जिनका वजन 100 किलो से भी ज्यादा होता है। तो आखिर चाइना में इतने बड़े बड़े फलों को कैसे उगाया जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, चाइना में गन्ने के साथ साथ आम और संतरे की खेती भी बड़ी मात्रा में की जाती है। लेकिन हैरान करने वाली बात है कि ये जो संतरे और आम उगाते हैं इनमें एक भी बीज नहीं होता। और जब किसान संतरे को काट कर दिखाता है तो इससे जूस का फव्वारा निकलता है। और तो और यहाँ के तरबूज भी इतने बड़े होते हैं जिनको 2 इंसानों को मिलकर उठाना पड़ता है। तो दोस्तों, चाइना में इतने बड़े फलों को उगाने के लिए कई सारे केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही इनको धूप और बारिश से बचाने के लिए आर्टिफिशियल माहौल भी तैयार किया जाता है, क्योंकि प्राकृतिक रूप से इतने बड़े फलों को उगा पाना नामुमकिन होता है।